Hello students, welcome to the maths class. Today in this video I am going to explain exercise 5E and 5F. I am going to take the revision of exercise 5E and 5F. In revision I will take some questions of exercise 5E. Actually these exercises are miscellaneous exercises I have written here. These exercises are miscellaneous exercises, means the work in these exercises is related to the exercise 5A, 5B, 5C and 5D. The work in these exercises is related to the exercises 5A, 5B, 5C and 5D. No new concept is there. Miscellaneous questions of 5A, 5B, 5C, 5D you will get in these two exercises, 5E and 5F. But for your convenience, I will take some questions of exercise 5E. I have checked both the exercises carefully. So different questions I will take. Same questions which you have done in previous four exercises, I will leave for you. So you can do easily. So now you see the questions of exercise 5E. I have written here 5E exercise. First question I am taking, solve each of the following equations. So first equation is, it was looking different, so that's why I am taking 2x upon x minus 3 plus 1 upon 2x plus 3 plus 3x plus 9 upon x minus 3 into 2x plus 3 is equal to 0. And this condition is written x is not equal to 3 comma minus 3 upon 2. What is the meaning of this condition? First of all I will tell you. A student, x cannot be 3 and x cannot be minus 3 upon 2. Why? Because if x equals 3, then you can see this denominator of first term 2x upon x minus 3 it is written. So if you put here in place of x 3, so it will become 3 minus 3, that is 0. And by 0 division is not possible, you know very well. So that's why they are saying x cannot be 3. Means after solving the equation, if you are getting answer 3, then you will reject it because x cannot be 3 for this question. In the same way, second, minus 3 upon 2. If x is minus 3 upon 2, so second term you see, in second term, in the denominator, if in place of x you put minus 3 upon 2, so 2 into minus 3 upon 2 plus 3. 2 is cancelled with 2 minus 3 plus 3. Then again, denominator of second term is becoming 0. So, by 0 division is not possible, I told you. So, that's why x cannot be minus 3 upon 2. So, these two values, if you get after solving the equation, then you will reject these values. Now how to solve? You take LCM in LHS, x minus 3 into 2x plus 3. With 2x, 2x plus 3 will come, x minus 3 will cancel. Plus 1, numerator is same. With 1, x minus 3 bracket will come because 2x plus 3 will cancel. Now plus 3x plus 9, full denominator will cancel with the LCM. Denominator LCM divided by the denominator of third term will come 1. It will come 1. 1 multiplied by 3x plus 9, it will be 3x plus 9. You know very well this calculation. Now you simplify, you can see simplification. 4x square plus 6x plus x minus 3 plus 3x plus 9 upon x minus 3 into 2x plus 3 is equal to 0. Now cross multiply, when you cross multiply, then x minus 3 and 2x plus 3, when you multiply it by 0, then it will become 0. Why it will become 0? Because they are not 0, because x is not equal to minus 3. So first bracket, value of first bracket will not be 0. In the same way, x is not equal to minus 3 upon 2. So second bracket value cannot be 0. So these will be some number. So when some number you will multiply it by 0, then it will become 0. Now numerator, by simplifying I have written here
फोर एक्स स्क्वायर प्लस टेन एक्स प्लस सिक्स इक्वल जीरो. नॉट टू इज कॉमन, टू इंटू टू एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो. टू एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो. टू यू कैन टेक इन द डिविजन ऑफ जीरो, इट विल बिकम जीरो. नाउ यू फैक्टराइज, सो टू एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस थ्री एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो. फैक्टराइजेशन मेथड आई हैव टोल्ड यू. इन फर्स्ट टू टर्म टू एक्स इज कॉमन इन साइड द ब्रैकेट एक्स प्लस वन. इन लास्ट टू टर्म प्लस थ्री इज कॉमन इन साइड द ब्रैकेट एक्स प्लस वन इज इक्वल टू जीरो. नाउ एक्स प्लस वन इंटू टू एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो. सो एक्स प्लस वन इज इक्वल टू जीरो और टू एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो. वैन एक्स प्लस वन इज इक्वल टू जीरो, एक्स इक्वल्स माइनस वन. वैन टू एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो, एक्स इक्वल्स माइनस थ्री अपॉन टू. नाउ यू सी इन द स्टार्टिंग ऑफ द क्वेश्चन आई टोल्ड यू इफ आफ्टर सॉल्विंग द इक्वेशन यू गेट एक्स इक्वल्स थ्री और माइनस थ्री अपॉन टू, देन यू विल रिजेक्ट दिस वैल्यू. सो यू आर गेटिंग वन वैल्यू माइनस थ्री अपॉन टू, सो विच इज नॉट पॉसिबल, दैट्स वाई आई हैव रिटन, यू कैन सी. सो फाइनली आंसर इज एक्स इक्वल्स माइनस वन. सो दैट्स वाई दिस क्वेश्चन वॉज लिटल डिफरेंट क्वेश्चन, सो दैट्स वाई आई टुक दिस क्वेश्चन. नाउ वन मोर क्वेश्चन यू कैन सी, क्वेश्चन नंबर नाइन. दिस इज द क्वेश्चन, यस्टरडे आई टोल्ड यू द टॉपिक इक्वेशंस रिड्यूसिबल टू क्वाड्रेटिक इक्वेशंस. सो बेस्ड ऑन दैट टॉपिक, बेस्ड ऑन दैट कॉन्सेप्ट दिस क्वेश्चन इट इज नाइन्थ क्वेश्चन. एक्स इज टू इंटू एक्स स्क्वायर प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज माइनस न्यू ब्रैकेट स्टार्ट एक्स प्लस वन अपॉन एक्स इज इक्वल टू इलेवन. नाउ हियर एक्स प्लस वन अपॉन एक्स आई एम टेकिंग वाई एंड आई विल फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर. नाउ स्क्वायरिंग बोथ द साइड्स, एक्स प्लस वन अपॉन एक्स होल स्क्वायर इक्वल्स वाई स्क्वायर. नाउ यू एक्सपेंड ए प्लस बी होल स्क्वायर आइडेंटिटी. सो एक्स स्क्वायर प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस टू इक्वल्स वाई स्क्वायर. नाउ दिस टू यू कैन टेक इन आर एच एस. सो एक्स स्क्वायर प्लस वन एक्स वन अपॉन एक्स स्क्वायर यू आर गेटिंग वाई स्क्वायर माइनस टू. सो यू हैव सीन एक्स प्लस वन अपॉन एक्स आई हैव टेकन वाई एंड एक्स स्क्वायर प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर आई हैव कैलकुलेटेड वाई स्क्वायर माइनस टू. दीज टू वैल्यूज आई एम पुटिंग इन इक्वेशन वन, मीन्स इन द गिवन इक्वेशन हियर. वैन यू पुट देन इट विल बिकम टू इंटू वाई स्क्वायर माइनस टू माइनस वाई इक्वल्स इलेवन. सिंप्लीफाई इट, टू वाई स्क्वायर माइनस फोर माइनस वाई माइनस इलेवन इक्वल जीरो. आर एच एस यू मेक इट जीरो टू कन्वर्ट इट इन टू स्टैंडर्ड फॉर्म. सो टू वाई स्क्वायर माइनस वाई माइनस फिफ्टीन इक्वल जीरो. दिस इज द फाइनल इक्वेशन. फैक्टराइज इट, टू वाई स्क्वायर माइनस सिक्स वाई प्लस फाइव वाई माइनस फिफ्टीन इक्वल जीरो. इन फर्स्ट टू टर्म टू वाई इज कॉमन वाई माइनस थ्री इन साइड द ब्रैकेट. इन लास्ट टू टर्म प्लस फाइव इज कॉमन वाई माइनस थ्री इन साइड द ब्रैकेट इज इक्वल टू जीरो. सो वाई माइनस थ्री इंटू टू वाई प्लस फाइव इज इक्वल टू जीरो. वैन माई वाई माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो. सो नाउ यू कैन पुट द वैल्यू ऑफ वाई. वैल्यू ऑफ वाई इज एक्स प्लस वन अपॉन एक्स. सो वाई माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो. एक्स प्लस वन अपॉन एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो. नाउ यू सिंप्लीफाई बाई टेकिंग एलसीएम. सो एक्स स्क्वायर प्लस वन माइनस थ्री एक्स अपॉन एक्स इज इक्वल टू जीरो. सो फाइनल इक्वेशन इज कमिंग एक्स स्क्वायर माइनस थ्री एक्स प्लस वन इज इक्वल टू जीरो. एक्स यू कैन क्रॉस मल्टीप्लाई, इट विल बिकम जीरो. इन द सेम वे वैन टू वाई प्लस फाइव इज इक्वल टू जीरो, वैल्यू ऑफ वाई यू कैन पुट एक्स प्लस वन अपॉन एक्स. सो टू इंटू एक्स प्लस वन अपॉन एक्स प्लस फाइव इज इक्वल टू जीरो. टेक एलसीएम एक्स. सो टू एक्स स्क्वायर प्लस टू प्लस फाइव एक्स अपॉन एक्स इज इक्वल टू जीरो. फाइनल इक्वेशन इज टू एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स प्लस टू इज इक्वल टू जीरो. नाउ यू कैन सॉल्व बाय यूजिंग क्वाड्रेटिक फॉर्मूला. माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए. इट इज नॉट अ न्यू कॉन्सेप्ट बिकॉज यस्टरडे आई टोल्ड यू दिस. सो हियर यू कैन पुट द वैल्यूज ऑफ ए बी सी. ए इज द कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, बी इज कोएफिशिएंट ऑफ एक्स एंड सी इज कॉन्स्टेंट टर्म एंड दीज थ्री आर विद द साइन. सो माइनस माइनस थ्री प्लस माइनस अंडर रूट माइनस थ्री स्क्वायर माइनस फोर इंटू वन इंटू वन अपॉन टू इंटू वन. सो फाइनली आफ्टर सिंप्लीफाइंग यू आर गेटिंग थ्री प्लस माइनस रूट फाइव अपॉन टू. इन द सेम वे सेकेंड इक्वेशन यू सॉल्व. माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए. माइनस फाइव प्लस माइनस अंडर रूट फाइव स्क्वायर माइनस फोर इंटू टू इंटू टू अपॉन टू इंटू टू. सो यू आर गेटिंग माइनस फाइव प्लस माइनस रूट नाइन अपॉन फोर. रूट नाइन वैल्यू यू नो प्लस थ्री. यू रूट नाइन वैल्यू इज थ्री. सो
माइनस फाइव प्लस माइनस थ्री अपॉन फोर, सो माइनस फाइव प्लस थ्री अपॉन फोर, माइनस फाइव माइनस थ्री अपॉन फोर, सेपरेट द टर्म्स, सो यू आर गेटिंग एक्स इक्वल्स माइनस वन अपॉन टू एंड माइनस टू. सो फाइनली फोर वैल्यूज ऑफ एक्स आर कमिंग, एक्स इक्वल्स माइनस वन अपॉन टू कॉमा माइनस टू कॉमा थ्री प्लस रूट फाइव अपॉन टू एंड थ्री माइनस रूट फाइव अपॉन टू. सो बाई कंबाइनिंग आई हैव रिटर्न हियर थ्री प्लस माइनस रूट फाइव अपॉन टू. नाउ 14th क्वेश्चन, सेकेंड पार्ट आई एम टेकिंग हियर. इट इज़ वेरी सिंपल क्वेश्चन, वन टाइम यू कैन सी, बट हियर वॉट इज न्यू. हियर इट इज़ गिवन एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर, मीन्स यू सॉल्व द इक्वेशन एंड आफ्टर सॉल्विंग यू विल गेट टू वैल्यूज. इफ बोथ वैल्यूज आर इंटीजर्स देन इट इज़ ओके, बोथ द आंसर्स यू विल राइट. एंड सपोज इफ वन वैल्यू इज रैशनल नंबर एंड वन वैल्यू इज इंटीजर, द रैशनल नंबर यू विल रिजेक्ट, इंटीजर एज आंसर यू विल गिव, इंटीग्रल वैल्यू एज आंसर यू विल गिव. एंड सपोज बोथ वैल्यूज आर रैशनल नंबर्स और इरैशनल नंबर्स, देन यू विल रिजेक्ट बोथ द वैल्यूज. सो एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स माइनस ट्वेल्व इक्वल जीरो, फैक्टराइज इट. एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस टू एक्स माइनस ट्वेल्व इक्वल जीरो. इन फर्स्ट टू टर्म एक्स इज कॉमन, एक्स माइनस सिक्स इन साइड द ब्रैकेट. इन लास्ट टू टर्म प्लस टू इज कॉमन इन साइड द ब्रैकेट, एक्स माइनस सिक्स इज इक्वल टू जीरो. सो एक्स माइनस सिक्स इन टू एक्स प्लस टू इज इक्वल टू जीरो. एक्स माइनस सिक्स इज इक्वल टू जीरो, एक्स इक्वल सिक्स, एक्स प्लस टू इज इक्वल टू जीरो, एक्स इक्वल्स माइनस टू. नाउ यू कैन सी बोथ इंटीग्रल वैल्यू यू आर गेटिंग, यू कैन सी बोथ इंटीग्रल वैल्यू सिक्स एंड माइनस टू, बोथ आर द इंटीजर्स. सो दैट्स वाई आई हैव रिटन बोथ वैल्यूज एज आंसर, एक्स इक्वल्स माइनस सिक्स कॉमा, सॉरी एक्स इक्वल्स सिक्स कॉमा माइनस टू, एक्स इक्वल्स प्लस सिक्स कॉमा माइनस टू. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन यू कैन सी, क्वेश्चन नंबर 11. इन दिस क्वेश्चन ऑल्सो यू कैन सी एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स प्लस फोर इन टू एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स प्लस सिक्स इक्वल्स 120, इट इज़ गिवन. सो इट इज़ ऑल्सो रिड्यूसिबल इक्वेशन, इट कैन बी रिड्यूस्ड टू क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो एक्स स्क्वायर प्लस फाइव आई हैव पुट एज वाई, सो इट विल बिकम वाई प्लस फोर एंड वाई माइनस फोर, वाई प्लस सिक्स सॉरी इज इक्वल टू 120. आई हैव रिटन हियर y प्लस फोर वाई प्लस सिक्स इज इक्वल टू 20. नाउ यू सिंप्लीफाई वाई स्क्वायर प्लस फोर वाई प्लस सिक्स वाई प्लस 24 माइनस 120 इक्वल जीरो, मेक RHS एज जीरो, मेक RHS जीरो. वाई स्क्वायर प्लस टेन वाई माइनस 96 इक्वल जीरो, इट इज़ द फाइनल इक्वेशन. फैक्टराइज दिस इक्वेशन, वाई स्क्वायर प्लस 16y माइनस 6y माइनस 96 इक्वल जीरो. इन फर्स्ट टू टर्म y इज कॉमन, y प्लस 16 इन साइड द ब्रैकेट. इन लास्ट टू टर्म माइनस 6 इज कॉमन इन साइड द ब्रैकेट, y प्लस 16 इज इक्वल टू जीरो. सो यू आर गेटिंग y प्लस 16 इंटू वाई माइनस सिक्स इज इक्वल टू जीरो. y प्लस 16 वेन y प्लस 16 इज इक्वल टू जीरो और y माइनस 6 इज इक्वल टू जीरो. नाउ अगेन यू कैन पुट द वैल्यू ऑफ y. व्हाट वॉज द वैल्यू ऑफ y? x प्लस एक्स स्क्वायर प्लस 5x. सो y प्लस 16 इज इक्वल टू जीरो मीन्स एक्स स्क्वायर प्लस 5x इज इक्वल टू जीरो. y माइनस 6 इज इक्वल टू जीरो मीन्स एक्स स्क्वायर प्लस 5x माइनस 6 इज इक्वल टू जीरो. नाउ बाय यूजिंग क्वाड्रेटिक फॉर्मूला एज यू हैव डन इन प्रीवियस क्वेश्चन, यू कैन पुट द वैल्यू माइनस 5 प्लस माइनस अंडर रूट 5 स्क्वायर माइनस 4 इंटू 1 इंटू 16 अपॉन 2 इंटू 1 फॉर फर्स्ट इक्वेशन. सो फाइनली यू आर गेटिंग माइनस फाइव प्लस माइनस अंडर रूट माइनस 39 अपॉन टू. आई टोल्ड यू यस्टरडे इन लास्ट वीडियो देन माइनस 39 इज नॉट, अंडर रूट माइनस 39 इज नॉट अ रियल नंबर. सो दैट्स वाई आई हैव रिटन हियर विच आर नॉट रियल रूट्स. इन द सेम वे सेकेंड इक्वेशन यू कैन सी माइनस फाइव प्लस माइनस अंडर रूट फाइव स्क्वायर माइनस फोर इंटू वन इंटू माइनस सिक्स. सो माइनस फाइव प्लस माइनस अंडर रूट 25 प्लस 24 अपॉन टू माइनस इट इज 49, अंडर रूट 49 इज 7, यू नो वेरी वेल. सो माइनस फाइव प्लस माइनस 7 अपॉन टू, सो सेपरेट द टर्म माइनस फाइव
plus 7 upon 2 minus 5 minus 7 upon 2. So you are getting 1 and 6. 1 and 6. So final answer is, hence x equals 1 comma minus 6. You are getting, I think, 1 and minus 6. I was saying 1 and 6, 1 and minus 6. So sorry for that. So it is x equals 1 and minus 6. This is the final answer. One more question, you see, 15th question. It is also reducible question. A plus b whole square x square minus a plus b into x minus 6 is equal to 0. A plus b is not equal to 0, it is given. Because if a plus b is equal to 0, then first term will be 0. And if first term is 0, then it will not be a quadratic equation. I told you coefficient of x square can never be 0 if it is quadratic equation. So here I have supposed let a plus b into x as y. So this equation can be converted in the form y square minus y minus 6 is equal to 0. Because first term is a plus b into x whole square. And a plus b into x you are putting y. So it will become y square. So that's why I have written y square. Second term, a plus b into x y minus 6 is equal to 0. Now you factorize this equation, y square minus 3y plus 2y minus 6 is equal to 0. Y is common, y minus 3 inside the bracket. Plus 2 is common in last two term. Y minus 3 inside the bracket is equal to 0. So y minus 3, y plus 2 is equal to 0. Y minus 3 is equal to 0 or y plus 2 is equal to 0. Y equals 3. Y plus 2 is equal to 0 gives y equals minus 2. Value of y is a plus b x. A plus b into x is equal to 3. So x equals 3 upon a plus b. Here a plus b into x equals minus 2. So x equals minus 2 upon a plus b. So like this you can solve. 17th question, second part. It is also a different type of question. I will tell you what is the point to be noted here in this question. 1 upon x plus 1 minus 2 upon x plus 2 is equal to 3 upon x plus 3 minus 4 upon x plus 4, it is given. Take LCM both the sides. In first in LHS x plus 1 x plus 2 is LCM. In RHS x plus 3 x plus 4 is LCM. So in numerator x plus 2 minus 2 into x plus 1 in LHS. In numerator in RHS 3 into x plus 4 minus 4 into x plus 3 will come. Now you can see when you simplify, so 2 will cancel. So what will remain here? X minus 2x minus x will remain in numerator. 12 is cancelled. 3x minus 4x minus x will remain in numerator. Minus x minus x. Now you don't cut minus x to minus x. If it is a constant number, then you can cut. But if it is variable, you don't cut. You have to cross multiply. You can see I have cross multiplied minus x into x square plus 7x plus 12 is equal to minus x into x square plus 3x plus 2. This is the point to be noted. If in the numerator both the sides x is there in LHS and in RHS, then don't cut this variable. If constant is there, then you can cut. You can cross multiply. I will tell you why it is so. Minus sign you can cut, no matter. After cutting minus sign, you can see you take all the terms in LHS. X into x square plus 7x plus 12 inside the bracket minus x into x square plus 3x plus 2 inside the bracket is equal to 0. Now you take x common from both the term, x is common. So what will remain inside the bracket? X into x square plus 7x plus 12 minus x square minus 3x plus 2 is equal to 0. Now x square cancelled. 7x minus 3x 4x plus 12 minus 2 plus 10 is equal to 0. Now product of two expression is 0. X into 4x plus 10 is equal to 0. So same 0 product rule you will apply whether x is 0 or 4x plus 10 is equal to 0. If x equals 0, so one value of x you are getting 0.
एंड व्हेन 4x plus 10 इज इक्वल टू 0 देन x यू आर गेटिंग -5 अपॉन 2. सो टू वैल्यूज आर कमिंग 0 एंड -5 अपॉन 2. इफ यू कट x इन द न्यूमरेटर देन ओनली यू विल गेट -5 अपॉन 2. सो बट आंसर्स विल बी 2 बिकॉज गिवन इक्वेशन इज क्वाड्रेटिक इक्वेशन. When given equation is quadratic equation, then it is must, then two values of x you will get, not one value. Whether they are equal, whether they are not equal. But values will be two. So that's why I did not cut x from the numerator and I cross multiplied and I took common. So that's why I am getting x equals 0, one value, and second value x equals -5.2. So this was the point to be noted in this question. So these were the different question in miscellaneous exercise 5E. 5F I also checked this exercise 5F. All are the questions which you have done in previous exercises A, B, C, D. So no new question is there in 5F. So that's why I have completed today this chapter. I have taken some questions of exercise 5E. Remaining questions of exercise 5E are very easy questions. You can do. And questions of 5F also, the same questions, means you can do easily 5F questions also. If you have any doubt, then you can ask. I will clear your doubts. So thank you and have a nice day.